दोस्तों आज अलग तरीके से वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं। शायद आज वीडियो एडिटिंग थोड़ा कम करना पड़ेगा क्योंकि बैकग्राउंड या कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। हम टेरेस पर बैठे हैं, मौसम सुहाना है और बारिश का सीज़न भी चल रहा है, इसलिए बारिश भी हल्की फुल्की गिर रही है, लेकिन चलेगा। आज मैं बात करने जा रहा हूँ डॉक्टर गुलेरिया के बारे में। आप जानते ही हैं, एम्स के डायरेक्टर है वो अपने भाषणों से चर्चा में रहते हैं, अपनी स्पीचेस से चर्चा में रहते हैं और अखबारों की हेडलाइन में बने रहते हैं। थोड़ा हेजिटेट हो रहा हूँ हिंदी में, लेकिन कोई नहीं, धीरे धीरे सीख जाएंगे। ठीक है, डॉक्टर गुलेरिया के बारे में हम बात कर रहे थे। डॉक्टर गुलेरिया बार बार हेडलाइंस में बने रहने की प्रयत्न कर रहे हैं या कुछ मालूम नहीं है। वो हमेशा वो मेडिकल माफिया नहीं होते, ऐसे ही लोगों को डरा रहे हैं और डरा कर लोगों में भ्रम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो शायद नहीं भूल गए हैं कि डर सबसे बड़ा रोग है। इसलिए वो लोगों को पता नहीं क्यों डरा रहे हैं कि थर्ड वेव आ जाएगी, बच्चों पे असर करेगी, इतने दिन चलेगी। क्यों अपनी वैक्सीन पे भरोसा नहीं है क्या उनको? क्योंकि भारत की कम से कम 33% आबादी को तो शायद मेरे अंदाज़न एक डोज तो लग चुका है वैक्सीन का और 72% इफ़िशिएंट भी है वैक्सीन। तो उनको क्या अपनी वैक्सीन पे भरोसा नहीं है क्या? दोस्तों डॉक्टर गुलेरिया पे आज बोलने का मकसद इतना ही है कि उनको मालूम पड़े कि क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं, इसीलिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। और उनको नीचा दिखाने के लिए या ऐसा कुछ हमारा मकसद नहीं है। वो भी पढ़े लिखे ही है वैसे तो, लेकिन उनको भी मालूम होना चाहिए कि लोगों को डराना नहीं चाहिए, क्योंकि मीडिया वाले यही चाहते हैं। उनके बड़े बड़े पेपर्स पे ऐसी बड़ी बड़ी हेडलाइंस लगा देते हैं कि डॉक्टर गुलेरिया ने ये कहा, थर्ड वेव आ रही है, इतने दिनों तक चलेगी। इससे अच्छा है कि वो अपने बयान थोड़े सोच समझ के बोले या सोच समझ के दे। इसीलिए मैं आपको एक आग्रह करना चाहता हूँ कि डॉक्टर गुलेरिया के भाषण कोई सीरियसली ना ले, क्योंकि वो मेडिकल माफिया की तरह ही बात कर रहे हैं और लोगों की शायद उनको पड़ी नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ डराने का काम कर रहे हैं वो, और कुछ नहीं कर रहे हैं। और हाँ दोस्तों, एक बात और, आपने देखा होगा कि लोग अलग अलग टूरिस्ट प्लेसेस पे घूमने जा रहे हैं, तो लोग उनको ट्रोल कर रहे हैं कि आपके कारण थर्ड वेव आएगी, आप लोग सावधानी नहीं बरत रहे हैं। तो उनको ट्रोल करने की जगह उनको बताना चाहिए कि आप लोग सावधानी बरतिए, क्योंकि मेरे हिसाब से मेरा नज़रिया ये है कि वो जहाँ पे जा रहे हैं घूमने के लिए वो टूरिस्ट प्लेसेस है और एक साल से शायद कोई भी टूरिस्ट प्लेस ठीक तरह से खुला नहीं है। तो अगर वो जा रहे हैं उधर, तो कुछ नहीं तो कुछ उधर एक्टिविटी करेंगे तो क्या कहते हैं वो, उसकी इकोनॉमी चलेगी, उस स्टेट की इकोनॉमी चलेगी। आप जानते ही है कि बहुत सारे अपने देश में स्टेट है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टूरिज़्म ही डेवलप हुआ है। हमारी तरह इंडस्ट्रियाँ नहीं है उधर। तो हमारे यहाँ तो इंडस्ट्रियाँ खुल जाएगी, लेकिन उधर क्या खुलेगा? अगर टूरिस्ट नहीं आएंगे तो कुछ नहीं चलेगा वहाँ का। तो मतलब उसकी इकोनॉमी के लिए भी वहाँ टूरिज़्म ज़रूरी है। इसलिए उनको ट्रोल करने की जगह सावधानी बरतने की सलाह दीजिए। और सावधानी में भी करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ सैनिटाइजर का यूज़ करना है, मास्क का यूज़ करना है और सोशल डिस्टेंस का पालन करना है, और कुछ ज़्यादा बड़ी बात तो है नहीं। तो टेरेस पे वीडियो रिकॉर्ड करने का एक ही मकसद है कि एडिटिंग थोड़ा कम करना पड़े, और एडिटिंग में बहुत टाइम लेता है। इसीलिए तो वो क्या कहते हैं, बहुत दिनों से वीडियो भी नहीं आई है अपलोड हुई है। शायद मैं आंखों से देख रहा हूँ, आपको ना दिखा सकूँ, कैमरा शायद कैप्चर ना कर सके, लेकिन ज़बरदस्त मौसम है और बादल ऐसे बने हैं कि क्या बताऊँ। वो लेयर पे लेयर है ना, ऐसा दिख रहा है। शायद कैमरा दिखाए ना दिखाए मालूम नहीं, लेकिन आपको दिखाने की ट्राई करता हूँ मैं।
दोस्तों फोटोग्राफी स्किल और वीडियोग्राफी स्किल कैसी लगी ये भी बताइएगा कमेंट में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करते जाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।